एक दिन इस डक के बच्चे को बहुत गर्मी लग रही थी। तभी डक का बच्चा एक अच्छे से तालाब में ढूंढकर नहाने जाता है। पर इस डक के बच्चे को नहीं पता था कि इस तालाब में बहुत बड़ा मगरमच्छ है। इस मगरमच्छ को देख के डक के बच्चे की हवा निकल जाती है। तभी यहाँ पर बाल हनुमान आते हैं और इस डक के बच्चे को अपने साथ आसमान में उड़ा कर ले जाते हैं और बोलते हैं, हट मगरमच्छ, तू इसे नहीं खा पाएगा, अब मैं इसे अपने साथ आसमान में ले जा लेता हूँ। ऐसा बोलकर बाल हनुमान इस डक के बच्चे को अपने साथ आसमान में उड़ा लेते हैं। डक के बच्चे को बहुत मज़ा आता है, पर ये रोता है क्योंकि इसको कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।